सो हेलो एवरीवन, वेलकम टू फार्माहोलिक। तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं टस्क्यू डीएक्स सिरप के बारे में। टस्क्यू डीएक्स एक लिक्विड कॉम्बिनेशन मेडिसिन है जिसे कि हम ड्राई कफ, रनी नोज, थ्रोट इरिटेशन में यूज़ करते हैं। अब बात करें जाए इसके कंपोजिशन की, तो इसमें डेक्स्ट्रोमेथार्फेन, क्लोरफेनारामाइन मैलिएट, फिनाइलेफ्रिन ये 3 मेन ड्रग्स पाए जाते हैं, जिसमें से डेक्स्ट्रोमेथार्फेन मेन ड्रग के तौर पर काम करता है। डेक्स्ट्रोमेथार्फेन ब्रेन में प्रेजेंट कफ रिफ्लेक्स सेंटर को ट्रिगर करता है और जो कफ सप्रेसेंट एक्टिविटी है उसे बढ़ाता है, यानी कि आपका कफ कम करता है। अब बात करें जाए इसके डोज की, तो इसे हम 2 टाइप्स में डिवाइड करते हैं, चाइल्ड डोज एंड अडल्ट डोज। तो चाइल्ड डोज में हम 2.5 ml से लेके 5 ml तक डोज दे सकते हैं, वो भी 3 दिन तक। और जो अडल्ट डोज होता है उसमें हम 5 ml से 10 ml तक डोज दे सकते हैं। अब बात करें जाए इसके प्राइसिंग की, तो इसका प्राइस 80 रुपये से 90 रुपये तक रेंज करता है। अभी करंट प्राइस चल रहा है उसका 84 to 86 रुपीज़, बट ये इतने रेंज में वैरी होता है। अब बात करें जाए कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स जो कि टस्क्यू डीएक्स सिरप लेने से आपको हो सकते हैं। जनरली तो कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते हैं, बट समटाइम्स कुछ लोगों को ये रेगुलर अगर कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स दिखेंगे तो आपके जो मेडिसिनल प्रैक्टिशनर है उनको बताकर ही इसे कंटिन्यू कीजिए। कुछ बेसिक कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स है जिसे मैं बताना चाहूँगा, जैसे कि नॉसिया, वोमिटिंग, लॉस ऑफ एपेटाइट मतलब भूख ना लगना, और हेडेक जैसे कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। तो आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए। थैंक यू सो मच।